एक हरा भरा जंगल था। सुबह की ठंडी हवा चल रही थी। उसी जंगल में एक बूढ़ा आदमी, उसका वफादार कुत्ता और एक शरारती बिल्ली साथ साथ घूम रहे थे। बूढ़ा आदमी लकड़ी की छड़ी के सहारे धीरे धीरे चल रहा था। कुत्ता आगे आगे रास्ता सूंघता हुआ चल रहा था, जैसे सबकी रखवाली कर रहा हो। बिल्ली कभी पेड़ पर चढ़ जाती, कभी पत्तों में छुपकर खेलती। अचानक झाड़ियों से आवाज आई। कुत्ता भौंका, बिल्ली फुर्ती से कूदकर बूढ़े आदमी के पास आ गई। लेकिन वो सिर्फ एक नन्हा हिरण था। तीनों मुस्कुरा दिए। थोड़ी दूर चलकर उन्हें एक साफ झरना मिला। बूढ़ा आदमी बैठ गया, कुत्ते ने पानी पिया और बिल्ली ने पानी में अपनी परछाई देखी। जंगल ने सिखाया, दोस्ती उम्र या जाति नहीं देखती, बस साथ चल